नमस्कार दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। दोस्तों, मेरा नाम विनोद सिंह है और आप देख रहे हैं विनोद टेक मोबाइल चैनल। दोस्तों, आज मेरे पास पोको X3 आया हुआ है जिसमें फ्रंट कैमरा काम नहीं कर रहा है और इसमें ऑडियो का भी प्रॉब्लम है। तो एक बार जो हम फ्रंट कैमरा भी चेक करा देते हैं आप लोगों को। तो देखिए, अभी जो है बैक कैमरा जो हम चालू किए हैं और इसमें भी जो है कभी कभी जो है चेक कर रहा है। तो ये तो कुछ आ भी रहा है, लेकिन फ्रंट जब कर रहे हैं तो इसमें आप देख सकते हैं कि फ्रंट पे जो है एरर आ जा रहा है। यहाँ पे जो है एरर है। अब जो है इसमें प्रॉब्लम क्या है वो देखेंगे। तो सबसे पहले हम बोर्ड को निकाल लेते हैं और बोर्ड को निकाल के बोर्ड का कंडीशन भी आपको दिखा देते हैं कि बोर्ड पे कुछ काम हुआ है या नहीं हुआ है। तो देख सकते हैं इसका बोर्ड है और इस पे ऑडियो पे भी कुछ काम हुआ है। ये पतरा निकाला हुआ है और एक बार कैमरा भी निकाल देते हैं और इस कनेक्टर को भी सोल्डिंग किया गया है। तो सबसे पहले जो है हम कैमरा का जो है कूल टेस्टिंग कर लेंगे। तो कूल टेस्टिंग करने के लिए जो है हम इसके सारे पिनों का कूल टेस्टिंग करेंगे और कूल टेस्टिंग में देखेंगे सही या नहीं है। और इधर का 4 पिन जो है डाटा लाइन ये भी है और इधर 2 पिन है। तो इसका पहले हम देख लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे भी रीडिंग सही है, ये भी रीडिंग सही है, यहाँ भी रीडिंग सही है और ये भी सही है। इधर भी रीडिंग देख सकते हैं सही है और ये भी सही है। इधर जो है 4 लाइन है, इसको भी चेक कर लेते हैं। देखिए, ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही है, यहाँ भी रीडिंग सही है। और एक लाइन जो है यहाँ पे सप्लाई का है, ये भी देख सकते हैं सही है। और इधर एक लाइन सप्लाई का है, इस पे भी देख सकते हैं रीडिंग सही है। और ये 2 पिन जो है ये डाटा और CLK लाइन है, तो इस पे देख सकते हैं रीडिंग सही है और इस पे भी रीडिंग सही है। देख सकते हैं यहाँ भी रीडिंग सही है और इस पे भी रीडिंग सही है। तो रीडिंग तो सही आ रहा है, फिर भी जो है कैमरा काम नहीं कर रहा है। तो सबसे ज़्यादा तो प्रॉब्लम इसमें जो आता है, इसमें वो CPU का आता है। तो एक बार जो हम इसका CPU रिवॉल्व करेंगे और ऑडियो का भी प्रॉब्लम हो सकता है CPU से ही सॉल्व हो जाए। तो सबसे पहले हम CPU को रिवॉल्व कर देते हैं और रिवॉल्व करके देखेंगे जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो चलिए CPU को हम एक बार रिवॉल्व करके देखते हैं। तो सबसे पहले हमको जो है ग्लू कटिंग करना होगा। चलिए जो है ग्लू हम कटिंग कर लेते हैं। तो ग्लू कटिंग करने के लिए आप जो है 250 पे रख सकते हैं। ग्लू कटिंग करते समय हमेशा ध्यान रखें, दबा के नहीं कटिंग करना है, नहीं तो फिर नीचे का जो प्रिंट होता है वो डैमेज हो जाएगा।
देखिए ग्लू जो है कटिंग हो चुका है। अब जो है हम थोड़ा सा एक तरफ से पतला कटिंग कर लेते हैं सीपीयू को निकालने के लिए। तो चलिए हम जो है पतरे की भी कटिंग कर लेते हैं। देखिए जो है आराम से पतरा जो है कटिंग हो चुका है। अब जो है हम सीपीयू को निकाल लेते हैं। तो सीपीयू को निकालने से पहले थोड़ा सा हम एमएमसी को भी ढक देंगे ताकि वो हीट ना हो। चलिए हम एमएमसी को ढक दिए हैं। अब जो है निकाल लेते हैं एमएमसी को। देख सकते हैं सीपीयू जो है निकल चुका है एकदम फर्स्ट क्लास, कोई दिक्कत नहीं हुआ, कोई प्रिंट डैमेज नहीं हुआ। अब जो है हम इसको साफ़ कर लेते हैं, बस साफ़ करके उसके बाद जो है सीपीयू साफ़ करके रिमूव करके लगाएंगे। चलिए तो सीपीयू तो साफ़ हो चुका है, बोर्ड साफ़ हो, अब सीपीयू को कर लेते हैं साफ़।
அது இருந்தால் அந்த ஃபேட் வந்து நம்மளுக்கு வந்து பேக்கப் கொடுக்குது. எனக்கு என்ன ஆகுதுன்னா, நான் எண்ணெய் தொடர்ந்து 2 நாள் சாப்பிடுவேன். அந்த டைமுக்கு சாப்பிடாமே டைம் விட்டு சாப்பிட்றப்போ எனக்கு தாங்கும். ஆனால் 3ஆவது தடவை வந்து அந்த டைமுக்கு நான் சாப்பிடாம போயிட்டேன்னா நான் முறைப்பட்டு சுத்தாங்க. 2 நாள் எனக்கு என்ன தாங்குதுன்னா என்னோட ஃபேட் உடம்புல ஃபேட் இருக்காங்க. அது வந்து 2 நாள் எனக்கு தாங்கும். ஆனால் 3ஆவது நாளும் நம்ம அப்படியே சொல்லும்போது நான் 3ஆவது நாள் கரெக்டாக சாப்பிட்டா அதுவும் திருப்பி ரீச் பண்ணுவாங்க. ஹீட் பண்ண நிறைய ஹீட் பண்ண எண்ணெய், கொழுப்பு இல்லாத எண்ணெய், அப்புறம் நிறைய இருக்குது. ஃபேட் வந்து நல்லா எண்ணெய், நல்லா எண்ணெய், தேங்காய் பால், சாப்பாடு, तो देख सकते हैं सीपीयू जो है रिवॉल्व हो चुका है। अब जो हम इसको बोर्ड में लगाएंगे। वो इसका कौन सा था मोबाइल है? OnePlus देखिए सीपीयू लग चुका है, थोड़ा ठंडा हो जाने देते हैं, उसके बाद चेक करेंगे। होगा तो चलिए दोस्तों, अभी जो है बोर्ड जो है ठंडा हो चुका है। अब जो हम निकाल के अब इसको चेक कर लेते हैं कि जो इसमें कैमरे का प्रॉब्लम था प्लस ऑडियो भी नहीं आ रहा था। तो एक बार जो है हम इसको चेक कर लेते हैं कि ऑडियो सही हुआ, कैमरा सही हुआ या नहीं सही हुआ। तो
दोस्तों आप लोग सपोर्ट करिए, ज़्यादा से ज़्यादा कम से कम लाइक कर दीजिए। एक लाइक से आपके एक लाइक से मेरा हौसला बढ़ता है, तो लाइक किया करिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो लेकर के मैं आता रहूं। तो देखिए अभी हम कैमरा जो है लगा दिए हैं और अब ऑन करके देख लेंगे। देखिए सेट जो है ऑन हो चुका है। सेट ऑन हो जाने देते हैं, उसके बाद कैमरा चेक कर लेंगे। तो देख सकते हैं सेट जो है पूरा ऑन हो चुका है। अब एक बार जो हम कैमरा जो है एक बार ऑन करते हैं और कैमरा देख लेते हैं। तो अभी देख सकते हैं आप जो है फ्रंट कैमरा जो है चल रहा है, नहीं बैक कैमरा चल रहा है। अब जो है फ्रंट भी चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं फ्रंट कैमरा भी आ गया और काम कर रहा भी। अब जो है हम एक बार रिंगर भी चेक कर लेते हैं कि पहले जो है रिंग नहीं बजता था, अभी जो आ रहा है कि नहीं आ रहा है आवाज़, वो भी चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं आवाज़ भी सही हो गया। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।